So one by one we'll do both. So now all you all know कि hand में हमारा एक yin side होता है and एक yang side होता है. तो हमारे energy points भी yin and yang दोनों side होते हैं. In both the system, in the system and main corresponding system. तो पहले हम करेंगे corresponding system और main corresponding system के energy points. ठीक है? तो main corresponding system में भी have 7 energy points on yin side of the hand. This is the yin side of the hand. So, इसमें भी have 7 energy points and where they are located. First, I'll tell you where they are located. So, they are located in the center of the palm. ये दो fingers हैं, तो इनका center ये हुआ. ठीक है, this palm का जो center हुआ, वो कहाँ हुआ? ये. So, on this line, the energy points are located on the yin side of the hand. ठीक है. Why on this area the points are located? Because this is a very powerful zone. We have chakras on this area. We have chakras placed on this area. Plus, यहाँ पे पीछे spine भी होता है. And spine में each body part is connected with the nerves that pass through the spine. So this is very powerful zone where the energy points are placed. Now I tell you. Energy points on yin side where they are placed. So first point, I just told you there are 7 energy points on the yin side. So number 1 is here. This is the trunk. You all know this is the trunk. As per hand correspondence, this is trunk. So the first point should be here at the base of the trunk, the center of two lines. Base of this trunk. Yes. You can't see. You just see roughly picture, exact picture I will send. Don't worry. Just catch the idea. Catch the eye. This point over here. The second point on the end of this chop. Yeah, on the crease of the hand. यहाँ पे जो wrist का जो crease है, second point should be somewhere here. And third point between this and this one. So this is the third energy point. So location is very important. So please don't do it randomly. So this is the area also into 3 equal parts. So, 1/3 of this is the example. Got it? Huh? Then, second joint of thumb. One point on the second joint of thumb. And one energy point between this and this. Between thumb and thumb. Between this and this point. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So 7 energy points on the inside of the hand, right? सबको समझ में आ गया कि कैसे इसको locate करना है? इस तरह से, ठीक है? 1/3 of this and 1/3 of this. Now I will show energy points. Just see, all of you please see. Now I will show you how to place or how to locate the energy points on yang side of the hand. Yang side we have 6 energy points. So, aise bilkul same on the center line only. Okay, we will place first point over here. Second point here. Yahan pe there is a dip. So, second point is here on the center line. And third point is between these two points. One, two, three. Four is here on this joint. Yahan pe there's a dip. Four. Five. Second joint of thumb. Fifth point. And center of this is the sixth point. So, 6 points, 6 energy points on the yang side of the hand. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Got it? Now, when do we use these energy points? Yang side and energy points. First, on the yang side. So, when do we take these energy points? The yin energy points we take for chronic cases. जैसे पुराने केसेस हो गए, पुराना काफी दिन से बीमार है, एस्मा है काफी दिन से,
या जैसे नी पेन है, काफी दिन से चल रहा है, बैक जो भी है, पुरानी डिजीजेस के लिए, क्रॉनिक डिजीजेस के लिए भी टेक यिन एनर्जी पॉइंट्स। जो इस तरफ जो हम पॉइंट्स लगाते हैं वो जब हमारी डिजीज काफी पुरानी हो गई है तो उस केस में भी यूज यिन एनर्जी पॉइंट्स। एंड एक्यूट फॉर एक्यूट केसेस लाइक फीवर अभी आया 2-3 दिन से लेकिन उस पर बहुत वीकनेस फील हो रही है, तो एक्यूट केसेस गोल्डन कफ हुआ उसके लिए भी यूज यिन एनर्जी पॉइंट्स। ठीक है, हाउ टू यूज यिन एनर्जी पॉइंट्स। पहले हम क्या करेंगे, वी विल ड्रॉ द एनर्जी पॉइंट्स। ठीक है, ये कर लिया हमने ड्रॉ अपने हाथ में, जैसे मैंने अभी दिखाया या आपने जैसे इस पिक्चर में देखा। अभी अनु इज अभी ये इशू इज प्लेसिंग द एनर्जी पॉइंट्स ऑन द यांग साइड। Both the sides also, and one hand at a time. Now this is standard correspondence system ke energy points. Now I will tell you finger system mein energy points. So finger system mein, this is my finger. We have got 4 fingers. So every finger has got energy points. So aap ek din mein ek koi bhi finger choose kar sakte hain for the treatment. So jaise maine abhi ye finger liya, to isme side we have got 6 energy points and energy points will be placed in the center of the finger just like in main system we have done. ठीक है, तो center में we will place the energy points like this. One, just see how I am placing the energy points. 1, 2, 3. All the 3 joints, then center of each joint. Center of this, center of these two, center of these two will place 1 point, and 1 here on this bony area. So 6 energy points in finger system. 6 energy points in finger system. On the yin side of the hand, that is the yin energy points for chronic diseases. Either we can choose this system or this system for putting energy points. ठीक है, so this is as per finger system 6 energy points on yin side and yang side में 1, 2, 3, 4 and 5 somewhere should be here, like just इसके जो आपने इस तरफ किया था इसके just back side. ठीक है, और इन दोनों के center में there is 1 point. So total 5 points on yang side of the finger. See this, 1, 2, then center of these two is 1 point, then जो third वाला point है वो इसके पीछे, ये जो आपने किया था इसके पीछे there's a point and center of these two 1 point. See the difference. Got it? समझ में आया सबको? 5 points on the yang side of finger. ये फिंगर सिस्टम का यंग साइड एंड अभी हम बता देंगे फिंगर सिस्टम का यंग साइड। यू कैन चूज द एनर्जी पॉइंट्स। ठीक है, अब एनर्जी पॉइंट्स आपने आपको पता चल गया कि ये यहां पर होते हैं हाथ में। ठीक है, सो एज पर योर डिजीज आपने लिया और आपने क्या किया कि आपने एनर्जी पॉइंट्स लगा लिए। ठीक है, अब एनर्जी पॉइंट्स लगाने के देयर आर 2 वेज। एक तो आप डायरेक्टली मतलब सारे पॉइंट्स लगा लो। ठीक है, कोई भी जैसे अभी आपको मैंने बताया जैसे आपको वीकनेस है या इंजरी के बाद में या फिर एक्सीडेंट्स के या सर्जरी के बाद में हमें जब एनर्जी चाहिए होती है तो वी यूज दिस एनर्जी पॉइंट्स, पुट दिस एनर्जी पॉइंट्स। तो अभी जैसे मान लो उसमें 2 तरीके, या तो आप सारे एनर्जी पॉइंट्स लगा लो जैसे अभी इस हाथ में मैंने दिखाया कि कैसे करके लगाना। ठीक है, यहाँ इस पिक्चर में इन ओनली इन वन सिस्टम, या तो मेन में लगाओ या फिर ठीक है। तो या तो आपने सारे पॉइंट्स लगा लिए या फिर आप क्या कर सकते हो कि एज पर योर डिजीज एरिया यू कैन प्लेस द एनर्जी पॉइंट्स। लाइक सपोज अगर आपको नी पेन है तो नी पेन में हम क्या करेंगे कि जो हमारे हाँ जैसे मान लो हमारे पास हमारा नी हम अपना हाथ हमेशा ट्रीटमेंट के लिए ऐसे देते, ऐसे नहीं देते। ठीक है, तो सपोज पेशेंट्स कम्स विद नी पेन,
हमारे क्लोजेस्ट जो डिजीज जो नील हमारा यहाँ है तो हमारे क्लोजेस्ट एनर्जी पॉइंट कौन से हुए ये और ये है ना यानी कि सिर्फ नील हियर दिस इज नी जॉइंट ठीक है दिस इज नी जॉइंट तो एज पर नी जॉइंट हमारे जो नियरेस्ट एनर्जी पॉइंट्स हैं वो कौन से हुए सो नी पेन के लिए हम 1 and 2 एनर्जी पॉइंट लगा सकते हैं अपने हाथ में अगर हमारे नी में पेन है तो या फिर हम पूरे पॉइंट्स भी लगा सकते हैं इट्स अप टू अस या तो आप पूरे एनर्जी पॉइंट्स लगाओ ठीक है दोनों साइड में लगा सकते हो अगर सीवियर कंडीशन है और अगर क्रॉनिक है तो वैसे मैं जैसे मैंने बताया क्रॉनिक में येल साइड एक्यूट में यंग साइड ठीक है तो इधर ऑल दी पॉइंट्स और नियरेस्ट टू पॉइंट्स समझ में आया या जैसे मान लो कि यूट्रस का कोई प्रॉब्लम है या इनफर्टिलिटी या स्कैंटी पीरियड्स है तो उसके लिए भी आप अभी जैसे यहाँ पे हमारा यूट्रस होता है या यूरिनरी ब्लैडर का कोई प्रॉब्लम है तो यही हम ओवर रहते हैं यूरिनरी ब्लैडर है तो उसमें हम ये दो नियरेस्ट पॉइंट फॉर द ट्रीटमेंट दे सकते ठीक है तो आप ऐसे करके अभी मान लो किसी को कोल्ड एंड कफ है या एस्थमा का प्रॉब्लम है तो उसके लिए हम क्या कौन से दो पॉइंट्स ले सकते हैं यहाँ पे लंग्स होते हैं आपने ठीक है सो वी कैन चूज दीज टू एनर्जी पॉइंट्स या ये वाले दो हम चूज कर सकते हैं फॉर लंग डिजीजेस या रेस्पिरेटरी डिजीजेस समझ में आया सो दिस इज हाउ वी कैन चूज द एनर्जी पॉइंट्स एज पर अवर डिजीज ठीक है अभी कैसे करके हमें इन एनर्जी पॉइंट्स को एक्टिवेट करना है सबसे पहले तो सपोज आपके हमारे पास पेशेंट आया लंग्स की डिजीज के लिए तो हमने ये दो एनर्जी पॉइंट्स ले लिए ठीक है तो पहले हम क्या करेंगे उस पॉइंट पे हम कलर लगा लेंगे ठीक है ऐसे जैसे हमने कलर लगाया कैसे हम एनर्जी पॉइंट्स पहले मैंने सबसे पहले लगा लिया है पेस्ट ऑल दी एनर्जी पॉइंट्स इन माय मेन कॉरेस्पॉन्डेंस सिस्टम सो अभी उसको करना कैसे हमें सबसे पहले आपने कलर लगाया उसके बाद में मसाज इट एज एंटी क्लॉकवाइज मसाज ऑन यिन साइड एनर्जी पॉइंट्स से विल डू क्लॉकवाइज मसाज ऐसे करके हमने ये एनर्जी पॉइंट्स लगाए नाउ वी आर डूइंग क्लॉकवाइज मसाज ऑन ऑल दी पॉइंट्स 1 minute क्लॉकवाइज मसाज ऑन यिन साइड ऑफ द हैंड ठीक है ऑल द एनर्जी पॉइंट यू स्टार्ट फ्रॉम हियर सो देर आर टू वेज एक तो आप ऐसे करके सीधा मसाज कर लीजिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन शुड बी ऑलवेज क्लॉकवाइज ऑन ये साइड ऑफ द हैंड तो आपने ये फर्स्ट एनर्जी पॉइंट लिया तो इसको ऐसे करके यू आर डूइंग क्लॉकवाइज मसाज ऑन ये एनर्जी पॉइंट यांग साइड एंटी क्लॉकवाइज मसाज एंटी क्लॉकवाइज मतलब उल्टा समझ रहे हो आप सो एंटी क्लॉकवाइज मसाज और यंग एनर्जी पॉइंट्स एंटी क्लॉकवाइज समझ में आया उसके बाद में आफ्टर गिविंग अ नाइस मसाज वी कैन डू मोक्सा ऑल्सो सो आई विल टेल यू हाउ टू डू मोक्सा ऑन दीज एनर्जी पॉइंट्स टेढ़ा करके हम ये मोक्सा स्टिक दिस इज अ हर्बल स्टिक इसमें चाइनीज हर्ब्स हैं एंड इट इज वेरी गुड उसके बाद में अपने एनर्जी पॉइंट्स पे पहले We will locate the energy point, put the red color, nice massage for 1 minute on each point, then moksha. See, moksha can be done in clockwise, this as a clockwise direction, aise aap kar sakte ho. And please don't burn your skin and do moksha on each point till you feel warm, sensation of warm on each point. Don't bring it very close to the skin, otherwise you will burn your skin.
So always hold your hand like this in downward direction so that you know and ये इसके सामने ताकि ash जो है ये हाथ पे ना गिरे नीचे ही गिरे और आप ऐसे करके भी कर सकते हैं so clockwise direction clockwise ऐसे on each so after nice massage do moksha या फिर आप ऐसे जैसे आपको convenient लगे but हाथ hand should be always in the downward direction and hold it like this. और आप ऐसे भी कर सकते हैं स्पाइरली जस्ट बी केयरफुल डोंट डैमेज योर स्किन Don't get it very close to your skin. Back side anti-clockwise. तो इधर में आपने ash को थोड़ा झाड़ दें. Anti-clockwise on back side. और थोड़ी थोड़ी देर में आप इसे झाड़ते रहेंगे क्योंकि इसके ऊपर अगर ऐश आ जाती है तो फिर वार्मथ फीलिंग सो दिस इज हाउ वी यूज मोक्सा थेरेपी वी डू मोक्सा थेरेपी और मोक्सा स्टिक ठीक है नाउ वी ऑल्सो हैव दिस स्मोकलेस मोक्सा लाइक सम पीपल थोड़ा सा जस्ट थोड़ा सा ठीक है एंड सम पीपल हु कांट टॉलरेट दिस स्मेल ऑफ दिस हर्ब्स दे कैन यूज दिस स्मोकलेस मोक्सा स्टिक आल्सो सो वी हैव दिस ऑप्शन आल्सो इसमें देखो धुआं नहीं निकल रही है इसको अभी इट विल टेक Can't tolerate the smell of this moxa. They can be just a little bit, just dip in the water. थोड़ा सा. पूरा नहीं. एकदम से पूरा भिगोना नहीं है. क्योंकि next time when you use it, तो गीला रहेगा. इसलिए हल्का सा. जितना area आपने burn करा है, उतना ही बस. So this is how we use the energy points. सबको समझ में आ गया? कैसे? कोई query? एंड मोक्सा वैसे भी बाहर करना चाहिए अंदर कभी नहीं आ पाते और एक ये एनर्जी पॉइंट्स की जब हम बात कर रहे थे तो एनर्जी पॉइंट्स के ऊपर मोक्सा व्हाइट क्रिस्टल व्हाइट मोती या क्रिस्टल मिल जाए ना आप वहां पर नीचे ऑरेंज कलर लगा लो एनर्जी पॉइंट्स के ऊपर और क्रिस्टल को मिनिमम टेक के साथ वहां पर लगा के सूरज के सामने बैठ जाओ अगर मोक्सा नहीं है तो एनर्जी पॉइंट्स के ऊपर ऑरेंज कलर क्रिस्टल्स मिल जाए है ना क्रिस्टल्स लगा दिया ऑरेंज कलर के ऊपर क्रिस्टल लगा दिया मिनिमम टेप उतनी टेप लगाना जितना कि टिक जाए और उसके बाद ऐसे बैठ जाए सूरज फेसिंग यू नो सन फेसिंग हैंड शुड फेस द सन लाइक दिस एंड विद स्माइल स्माइल नहीं करोगे तो फिर वापस घूम लेके वहीं आ जाओ स्माइल के बिना कुछ भी नहीं यस एंड बीट्स नॉट ऑन द एनर्जी क्रिस्टल्स एनर्जी पॉइंट्स के ऊपर नहीं वैसे ही बिकॉज ये थॉट के साथ वो आ गया मुझे याद जो मोती होते हैं वो भी हम रख सकते हैं जैसे ब्लू कलर के मोती हैं ग्रीन कलर के हैं इस तरह से ले सकते हैं ग्रीन कलर के भी जैसे आपके पास मोती नहीं तो जैसे क्या बोलते हैं वो क्रिस्टल जैसे हाँ वो जो आते हैं ग्लास बीड्स ग्रीन रेड येलो ऐसे यूज कर सकते हैं और एक और चीज है दूसरा है लाइट आपके पास पेन आजकल बड़े अच्छे डेवलप हो गए हैं पेन में लाइट लेजर लाइट हाँ अब क्या होता है जैसे हमारी थेरेपी में वी आर यूजिंग
many colors, green, red, orange, blue. So अगर हमारे पास नहीं है but एक वो light सबके पास होती है जो transparent light, laser light होती है जिसमें कोई color नहीं होता है. अगर लाइक सीनियर थेरेपिस्ट लोगों को भी पता है अगर हमें वहां पर फॉर एग्जांपल आप लोगों के लिए जो सीनियर थेरेपिस्ट है अगर हमें कहीं पर हीट को अग्नि तत्व को बढ़ाना है फॉर लेट्स से जो आपको भी समझ में आ जाए कि किसी को हाइपोथायराइड है. क्या है? हाइपोथायराइड है. सो अब हमारे पास लेजर लाइट के लिए यहाँ पर हम हीट को उठाने के लिए वो जो व्हाइट लाइट है रेड कलर करके फिर हम उसको टोनिफाई करते हैं. कैसे? आपने वो लेजर लाइट लिया पेन के जैसे. अब अगर किसी चीज को आपने ब्लूम करना है उठाना है तो उस पॉइंट के ऊपर आप सेंटर पॉइंट से पेन को घुमाना शुरू करेंगे सेंटर से बाहर की तरफ. और इसमें क्या होता है? फोर स्टेप्स. सेंटर से क्लॉकवाइज बाहर की तरफ धीरे, फिर सेकेंड टाइम स्पीड बढ़ जाएगी, थर्ड टाइम स्पीड और बढ़ जाएगी और फोर्थ टाइम फास्ट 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 लाइक दिस. यू अंडरस्टैंड योर पॉइंट? दिस इज लाइक एक्सपेंशन. यस. अभी किसी भी चीज को हम धक्का देंगे अगर सपोज ये गाड़ी है, गाड़ी को एकदम करेंगे तो वो एक्सीडेंट भी कर सकती है. एकदम अगर आप धक्का देंगे एकदम 50 लोग मिलके तो उसको क्या करते हैं धीरे धीरे गाड़ी को पुश करने के लिए? पहले धीरे से चलाया, फिर और स्पीड बढ़ाई, फिर दिस इज कॉल्ड हार्मोनाइज्ड टोनिफिकेशन. समझ में आया? यस. सो आप लोग अपने अपने कलर्स, किसी को कहीं पे विंड को टोनिफाई करना है, किसी को हीट को टोनिफाई करना है, अग्नि तत्व बढ़ाना है, वॉटर एलिमेंट बढ़ाना है तो, और हमारे पास ब्लू कलर की लाइट नहीं है, हमारे पास ग्रीन कलर की लाइट नहीं है तो हम कलर लगा देंगे. जो ब्लू कलर चाहिए तो ब्लू कलर लगा देंगे लेकिन लाइट व्हाइट ही रहेगी. वो मैंने आपको बता दिया. सो एनर्जी पॉइंट में जनरली हमारा एनर्जी पॉइंट्स का मतलब क्या होता है? एनर्जी पॉइंट्स का मतलब होता है एनर्जी को बढ़ाना. तो कलर्स इसमें हम लोग कौन सा यूज कर सकते हैं? बेस्ट कलर इज ऑरेंज. बेस्ट कलर इज ऑरेंज. अब एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट मैं बताना चाहती हूँ मोक्सा के बारे में. मोक्सा में भी, मोक्सा आपको क्या लगता है एनर्जी को बढ़ाता है या घटाता है? बढ़ाता है. ये बढ़ाता भी है और घटाता भी है. कैसे? फॉर एग्जाम्पल आप में ये हाइपोथायराइड है, यहाँ पर थायराइड, किसी को थायराइड कम है और ये खाली एनर्जी पॉइंट्स पर ही मोक्सा नहीं करते, बाकी बॉडी के कोई भी ऑर्गन से रिलेटेड पॉइंट के ऊपर हम मोक्सा कर सकते हैं. अभी अगर किसी को यहाँ पर थायराइड हाइपो है तो हमने इसको टोनिफाई करना है. बड़ा क्लियर है ये पता? आपने मोक्सा लिया बिकॉज अग्नि तत्व है. अभी मोक्सा को हमने जब टोनिफाई किया हमको कुछ ही टाइम तक करना चाहिए. हम कभी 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 सोचते और अच्छे से कर दे, और अच्छे से कर दे, ज्यादा कर दे. क्या होता है? हीट को जनरेट करना है लेकिन अगर बहुत ज्यादा कर दिया तो कैपिलरीज में एक्सपेंशन आएगा एंड इंस्टेड ऑफ रिसीविंग हीट दे विल थ्रो दिस पार्ट विल थ्रो हीट बैक. आप समझे? दिस इज लॉजिकल. अगर आप बहुत ज्यादा इसको एक्सपैंड कर देंगे, कैपिलरीज में एक्सपेंशन आ जाता है कहीं कोई भी पार्ट में, तो वो हीट को रिसीव करने के बजाय क्या करें? पहले तो रिसीव करेंगे लेकिन अगर और दरवाजा खोल दिया एक्सपेंशन एक्सपेंशन एंड देन व्हाट विल हैपन? वो क्या करेंगे? थ्रो. इसीलिए लालच भी नहीं करना. जैसे आपने टोनिफाई करना है तो उतना ही मोक्सा करो जिससे का वो एरिया आपको गर्म. अगर आपको लग रहा है वो स्किन इतनी ज्यादा मोक्सा कर दिया कि वो लाल पड़ने लग गई तो वो सेडेशन अफेक्ट लेके आएगा. सो नाउ अगर किसी को अब एक और चीज, अगर किसी को टॉन्सिल्स है, टॉन्सिल्स है इन्फेक्शन, ये क्या है आपका? ये आपके टॉन्सिल्स वाले पॉइंट है और जो यहाँ पर है ये इन्फेक्शन है. इन्फेक्शन को बाहर फेंकना है. हाउ विल यू यूज मोक्सा? मोक्सा यू कैन यूज बोथ वेज, टोनिफिकेशन एंड सेडेशन. अगर आपको अग्नि को बाहर फेंकना है, हीट को बाहर फेंकना है तो कैसे फेंकेंगे? या तो उसको सप्रेस, देयर टू वेज टू थिंक, आइदर यू सप्रेस वॉटर कलर आइस, अंदर ही सप्रेस करके पॉइंट में लाके खत्म कर दे, या उसको रास्ता दे दे वो बाहर निकल जाए. सो अगर किसी को यहाँ इन्फ्लेमेशन है तो मोक्सा से कैसे ठीक कर सकते? ज्यादा करो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है? नहीं भी पता क्लॉकवाइज, आप जिगजैग करके इतना ज्यादा करो कि लाल हो जाए. एज अ रिजल्ट
हीट क्या होगी, उसको रास्ता मिल जाएगा, इट विल गो आउट एंड देन यू पुट सीड्स, जो भी आपका सीड है, ठीक है। बस ये एक पॉइंट मुझे बता। नाउ थैंक यू सो मच एंड नाउ वील इनवाइट